अस्सलाम वालेकुम। तो उर्तुगरुल गाजी की कैसे डाउनलोड करके रिंगटोन बेस्ट रिंगटोन अपने मोबाइल फ़ोन में सेट कर सकते हैं। कॉलिंग रिंगटोन तो अब वो रिंगटोन mp3 में डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, यहाँ पर जैसा कि आपको नज़र भी ये आ रहा है। तो इधर आपने सिंपली डाउनलोड वाले बटन पर क्लिक करके सबसे पहले रिंगटोन को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद जाना है आपने अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में। दोस्तों बहुत ही अच्छी और बेहतरीन बेस्ट रिंगटोन है ये, अपने मोबाइल फ़ोन पे आप कॉलिंग पे सेट कर सकते हैं। तो सेट करने के लिए आपने सबसे पहले सेटिंग में आने के बाद साउंड वाले ऑप्शन में जाना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आपके मोबाइल फ़ोन में डुअल सिम में आपके 2 सिम डाली जाती हैं तो दोनों ऑप्शन आ जाएंगे, फ़ोन रिंगटोन 1, फ़ोन रिंगटोन 2। तो जैसा कि फ़ोन रिंगटोन 1 पर क्लिक करना है आपने, उसके बाद आपने नीचे ऑप्शन मिलेगा ऐड रिंगटोन, इस पर क्लिक करने के बाद आपने इधर यहाँ पर ऑडियो वाले ऑप्शन में आना है और इधर दोस्तों आपने जो कोई भी आपका फ़ोल्डर हो आपने वो यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। तो ये फोल्डर इस पर मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पर ओके करके सेट कर सकते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह।